जय स्वामीनारायण दोस्तों, आज सीखेंगे फेविकॉल का गणेशा कैसे बनाना है। उसके लिए आपको फेविकॉल, डिटर्जेंट पाउडर, कलर, मोल्ड और ऑयल, इतनी चीज़ें लगेगी। तो पहले 3 बाउल ले, हम 3 शेडेड बना रहे हैं इसलिए उसमें 3 कलर हमें ऐड कर लेना है। हमारे कलर्स है येलो, ऑरेंज एंड रेड, जो हम ये फेविकॉल में ऐड कर रहे हैं। कलर का प्रमाण कम ज़्यादा आप आपके हिसाब से ले सकते हो। जो भी कलर्स आपने लिए हैं उसमें 2 पिंच निरमा डालकर उसे अच्छे से फेंटिए और इन तीनों कलर के स्लाइम तैयार हो चुके हैं। अभी हमने जो मोल्ड ग्रीस करके रखा है ऑयल से, उसमें पहले हमने येलो वाला पार्ट डाला है, फिर ऑरेंज वाला एंड लास्ट रेड। ये जो रेड कलर है ये ठीक नहीं हुआ है, इसके लिए हमने इसको ऑरेंज के साथ मिक्स कर दिया है और अभी इसको हम फ्रीज़र में सेट करने के लिए रखेंगे 1 आवर के लिए। उसके बाद आपको इसे रिमूव करना है और हमने रेड वाला शेड ऑरेंज में मिक्स करने के कारण